Hi friends, this is your chatterbox Ruhi and you guys are watching HBtv हुआ क्योंकि ज़माना हुई the youngsters का. Professional photographers welfare association in collaborate form of LUMIX Panasonic, they did an amazing event जो कि World Photography Day के दिन हुआ और I am like looking forward for it because मुझे आज जानना है कि उस इवेंट में क्या क्या हुआ, किस तरह की मेहनत थी, क्या जो कैमरामैन्स हैं, फोटोग्राफर्स हैं जो इस इंडस्ट्री से जुड़े हैं सालों साल से, जिनका नाम काफ़ी अच्छा रनाउंड है इस इंडस्ट्री में, उन लोगों ने आगे आने क्या प्लानिंग की है आगे के टाइम के लिए, इवेंट्स और क्या कराने वाले हैं, एमेच्योर फोटोग्राफर्स के लिए आगे क्या अवेयरनेस प्रोग्राम्स होने वाले हैं, क्या उनके लिए टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन प्रोग्राम्स होने वाले हैं। और ये जो इवेंट हुआ इसके बारे में मैं बताऊँगी कि कितना कमाल का इवेंट हुआ है जिसमें पौधारोपण किया गया। तो एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आपने पूरी की, देन सेकेंड आप अवेयरनेस प्रोग्राम्स भी कर रहे हैं, थर्ड आप आर्टिस्ट को प्लेटफॉर्म भी दे रहे हैं। सो दिस इज़ लाइक अ गुड इवेंट दैट ऑलवेज नीड्स अ गुड वॉइस एंड अ काइंड ऑफ एप्रिसिएशन। सो हियर आई एम डूइंग दैट। सो लेट्स सी फर्स्ट कुछ ऐसे वीडियोस देखते हैं, कुछ झलकियाँ देखते हैं कि वर्ल्ड फोटोग्राफी डे के दिन किस तरह से ये इवेंट हुआ, कैसे फोटोग्राफर्स ने वृक्षारोपण किया और किस तरह से उन्होंने इस दिन को एंजॉय किया, और जो हमारे बीच अब आर्टिस्ट नहीं रहे, फोटोग्राफर्स नहीं रहे, उन्हें कैसे श्रद्धांजलि दी। सो लेट्स चेक इट आउट। Professional Photographers Welfare Association in association with LUMIX Panasonic. I think that's a great initiative that has been taken for the photographers of the city, and what I feel is कि हमारे यहाँ इतनी कमाल के उम्दा फोटोग्राफर्स हैं जो नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे जिनकी बहुत ज़्यादा कह सकते हैं, दे हैव द नेम, दे हैव द फेम ऑन द इंटरनेशनल मार्केट्स एज वेल। सो ये इनिशिएटिव क्या था, थोड़ा डिटेल में इसे, क्योंकि हमने इसकी फुटेजेस देख ली हैं एंड वी थॉरली अंडरस्टैंड कि ये एक गेट टुगेदर कम इनिशिएटिव था जिसमें हम फोटोग्राफर्स को एक प्लेटफॉर्म दे रहे थे, उनका गेट टुगेदर कर रहे थे, एंड द प्रोग्राम वाज अनडाउटेडली वेरी गुड। सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड कि मैं इसके बारे में थोड़ा सा और जानूँ। सो मेरे साथ जो लोग हैं वो मुझे बताएंगे। सर, व्हाट्स योर गुड नेम? रामेंद्र वर्मा। एंड सो व्हाट्स योर गुड नेम? दिनेश जगवानी। आप सर आपने इतना कमाल के जो ये इनिशिएटिव लिया है, आई थिंक बहुत ज़रूरी है और ऐसा पहले कभी इंदौर में हुआ भी नहीं है। सो रिगार्डिंग पैनासोनिक, आप लोगों को जब लगा कि क्यों ऐसा लगा कि आई शुड बैक दिस इवेंट एंड हम लोगों को इससे सपोर्ट करना चाहिए इवेंट को? Actually, the Panasonic LUMIX, basically they are having the range for the photographers, correct? And during this Corona time, we have lost many of our friends who are basically related to the photography. So for them, like we have planned some activity which is like out of the league. Correct. So that is, yeah, for the refreshing sort of activity. So that is why we thought of for some this tree plantation and that sort of activity which we have done.
सर रिस्पांस इतना एक्सपेक्ट किया था, क्योंकि कमाल का रिस्पांस मिला है। 500 से ज़्यादा फोटोग्राफर्स ऑन स्पॉट थे, सभी ने बढ़ चढ़ के इंजॉय भी किया, और जो आपने एक कंपटीशन रखा था उसमें भी पार्टिसिपेट किया। तो ये पहले से जहन में था कि ऐसा रिस्पांस मिलेगा, या ओवरवेलमिंग रिस्पांस ऑन स्पॉट मिला है? हमने तो सिर्फ सोचा था कि एक छोटा सा फंक्शन करेंगे, पर साथ में जब पैनासोनिक ल्यूमिक्स का हमको सपोर्ट मिला तो हमने इस थोड़ा सा इवेंट को सबको जोड़ने का सोचा, प्लान करा। पहले संस्था सिर्फ उन लोगों के लिए स्मृति में वृक्षारोपण कर रही थी जिन लोगों को हमने इस 2 साल में कोरोना काल के दौरान में असमय खोया है। और जब हम उस लोकेशन पर देखने गए तो हमको सिरपुर तालाब की सुंदरता काफ़ी अच्छी लगी, हमारी टीम को सबको पसंद आई। तो हमने सोचा क्यों ना इस इवेंट के साथ हम प्लांटेशन के साथ एक कंपटीशन भी रख दे, जिससे लोगों का अट्रैक्शन बढ़ेगा प्रोग्राम के प्रति, क्योंकि एक अच्छे काम को करने के लिए हर व्यक्ति आगे नहीं आता, सो कुछ न कुछ अट्रैक्शन देना पड़ता है। तो बहुत मुझे देखकर बहुत अच्छा लगा कि भालू सर भी थे वहाँ पे, वो हमारे सभी के लिए इंस्पिरेशन है। और इंदौर में वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी की जब भी बात होगी सेंट्रल इंडिया में, तो उनका नाम हमेशा सर्वोपरि रहेगा। सो ये जो उनसे इंस्पिरेशन मिली वहाँ पे, वो भी आए और उन्होंने सभी को बहुत प्यार से मोटिवेट किया। वो कैसा मोमेंट था आपके लिए? वो भी एक बहुत अच्छी बात बोल सकते हैं। साथ में जैसे बोलते हैं कि जो बिगनर्स होते हैं, जो नए लोग होते हैं, उनको लगता है कि क्या हमारी फील्ड के अंदर कितनी लिमिटेशन है। तो भालू जी के ज्वाइन करने से ये हुआ कि मैंने उन सबको बताया है कि आप भी देखिए, जिस तरह उन्होंने फोटोग्राफी में इतना अचीव करा है, आज नाम बनाया है, पद्मश्री लिया है, तो इन जैसे लोगों से हम इंस्पायर होके ये हमारे प्रेरणा स्रोत हैं। तो हम भी, हमारे पास भी चांस है, हम भी अवार्ड्स लाएं, कुछ अच्छे काम करें, ऐसा कुछ करें अपने फोटोग्राफी वर्क के साथ साथ कि देश सेवा भी कहीं ना कहीं किसी रूप में हो जाए। और नेचर आज हमने समझा है, इस कोरोना काल के दौरान हर व्यक्ति ने समझा है कि नेचर कितना ज़रूरी है, ऑक्सीजन कितना ज़रूरी है। तो पेड़ों का यूज़ तो हम लोगों ने हमेशा करा है, चाहे अपना घर का फर्नीचर बनाना हुआ या कुछ भी हमारी काम की ज़रूरत लगी, तो इसलिए हमारा एक दायित्व जो बनता है वो भी आज साथ में पूरा हुआ, जिसकी हमें बड़ी अच्छी खुशी हुई कि फोटोग्राफर्सों ने सबने मिलकर इतनी खुशी इतना अच्छा काम को पूरा करा कल। एक सवाल आप दोनों से, पर परसेप्शन दोनों के अलग होंगे। मैं हमेशा कहती हूँ कि फोटोग्राफर्स का एक विजन होता है जो इनबिल्ट होता है उनमें। कई बार हम देखते हैं कि फोटोग्राफर्स वो एंगल देखते हैं जो शायद हमारी नॉर्मल आंखें नहीं समझ पाती, कि अच्छा इस तरह से तो इस चीज़ को हमने देखा ही नहीं। एज एन पैनासोनिक पर्सन, आपको क्या लगता है, क्या एक लेमैन, एक नॉर्मल इंसान जिसे ABCD भी नहीं आती है फोटोग्राफी की, इज ही केपेबल और शी केपेबल टू बिकम अ फोटोग्राफर? ऑफ कोर्स, सी व्हाट इज़ अ फोटोग्राफी, इट्स आर्ट, करेक्ट। तो अगर कोई भी ऐसा पर्सन है जो कि क्रिएटिविटी और आर्ट्स में यकीन करता है, ठीक है, तो वो मैं समझता हूँ एक बहुत अच्छी फोटोग्राफी कर सकता है और चीज़ों को डिज़ाइन कर सकता है। एंड द सेकंड थिंग, अगर मैं बात करूँ पैनासोनिक की, देन पैनासोनिक ल्यूमिक्स के जो भी प्रोडक्ट्स हैं, दे आर वेरी मच यू कैन से कि बहुत ही फ्रेंडली हैं फॉर द यूजेस। So with the uses of the Panasonic cameras, anybody can take a good pictures with the नॉर्मल इंसान भी अच्छे और फिर मोटिवेशन भी मिल जाएगा कि चलो मेरे पिक्चर्स इतने अच्छे आए। सर, आपके हिसाब से, आप इतने सालों से इंडस्ट्री में हैं, बच्चे नए नए कैमरा लेके घूमते हैं और बहुत सारे फोटोग्राफ्स क्लिक करते हैं, एंड देन दे टर्न इनटू अ करियर एज वेल। वो सोचते हैं कि हम अब फोटोग्राफर बनेंगे, हम ये करेंगे, कई वेडिंग फोटोग्राफी में जाते हैं, कई वाइल्ड लाइफ में जाते हैं, अलग अलग जगह जाते हैं। पर एक बेसिक क्या ज़रूरी है जो एक फोटोग्राफी में होना ही चाहिए? मतलब बच्चों में आजकल आप देखते हैं कि वो चीज़ या तो कम है या होनी चाहिए, ऐसा कुछ आपको एलिमेंट लगे? देखिए, सबसे बड़ी बात अगर बात है कि क्या होना चाहिए, तो मेरा ये मानना है कि फोटोग्राफी में आपकी कैप्चर करने की स्पीड, मतलब मूवमेंट आपके हाथ से छूटे नहीं, हो चाहे मीडिया में कैमरामैन हो, चाहे वो वाइल्ड लाइफ कैमरामैन हो, चाहे फैशन डिज़ाइनर हो, चाहे वो वेडिंग फोटोग्राफर हो। तो कैप्चर मूवमेंट अगर उसने कर लिया, सही मूवमेंट को कैप्चर कर लिया, तो एक बार वो 19-20 भी होता तो चल जाता है। और फिर उसके बाद में आज संस्था जो खोली है वो इसी उद्देश्य से खोली है कि हम लोगों को समय समय पर टाइम पर ट्रेनिंग देते रहें अच्छे। इसी तरह कंपनियां हमको सपोर्ट करते रहें और जो लोग हमसे जुड़े हैं वो हमें सहयोग करते रहें। तो जो बिगनर हैं और जिनको फोटोग्राफी में थोड़ा सा ग्रोथ करना है, अपने काम को और क्वालिटी बढ़ानी है, तो उनके लिए हम लोग वर्कशॉप्स और सेमिनार,
फोटोग्राफी ट्रेनिंग, ये सारे छोटे छोटे प्रोग्राम उनके लिए अरेंज करते रहते हैं समय अच्छा समय। ये बताइए, मैं लड़की हूँ इसलिए मैं पूछ रही हूँ ये बात कि लड़कियाँ अच्छी फोटोग्राफर होती हैं? Yes, yes, होती हैं? yes. क्योंकि हमें कहा जाता है हम कैमरा लेके कि अरे यार तुम कहाँ फोटो खींच रहे हो, बट मुझे ऐसा लगता है बाय फार लड़कियों का विजन भी बहुत अमेजिंग होता है फोटोग्राफी को लेके। एंड सर आपसे एक आखिरी सवाल ये रहेगा कि आपकी लाइफ का सबसे टफेस्ट प्रोजेक्ट क्या था जिसमें आपने फोटोग्राफ खींचने में शिद्दत से, मेहनत से, समय दे दे के वो कुछ क्लिक्स लिए हैं और वो आज भी आपके लिए नायाब है? मैं बोल सकता हूँ कि पाताल कोट जो है हमारा पचमढ़ी में, तो मुझे उसकी फिल्म बनाने का अवसर मिला था। तो उस जगह पर ऐसी जगह जो काफ़ी जनरल आदमी के लिए टफ बोल सकते हैं, पर मुझे बड़ी खुशी देने वाली थी। तो वहाँ की जो सुंदर लोकेशन है और वो मध्य प्रदेश की सुंदर लोकेशन है, इसलिए मेरा प्रेम उसके प्रति काफ़ी रहा, इंटरेस्ट रहा। तो सारी ऐसी टफ जगह जहाँ चढ़ना मुश्किल है, वहाँ पर भी जाकर मैंने अच्छी अपनी फिल्म शूट करी है। तो बड़ा अच्छा। आने वाले समय में क्या ये प्रोफेशनल फोटोग्राफी वेलफेयर एसोसिएशन और भी फोटोग्राफर्स के लिए कोई इवेंट्स करता रहेगा ऐसे? जी बिल्कुल करता रहेगा। और हम लोगों ने पिछले 2 साल से एक चीज़ सीखने के बाद में जो अपनी संस्था में कुछ अच्छा काम करने का कोशिश करा है, वो ये है कि हमने हर मेंबर्स को एक एक्सीडेंटल पॉलिसी संस्था की तरफ से कॉम्प्लीमेंट्री कंपलसरी करके दी है कि जो भी हमारा मेंबर होता है हम उसको एक्सीडेंटल पॉलिसी देंगे बनाकर। और टाइम टाइम पर हम उनके लिए मोटिवेशनल क्लासेस और ऑनलाइन हम लोग उनको सोशल मीडिया पर भी अच्छे नॉलेज या ऑनलाइन क्लासेस करते रहते हैं। उसके लिए टाइमली लाइक वी आर डूइंग द रेगुलर वेबिनार्स, करेक्ट, विच इज बेसिकली रिलेटेड टू द प्रोडक्ट्स एंड द अपकमिंग टेक्नोलॉजी. Technology is the changing technology is every changing. month, I guess. Yes. Because see, like earlier, if I talk about the cameras, then camera was basically the with mirror. But now the technology has changed. Now we are having the mirrorless camera. So the technology has changed completely. So for that, like we are doing regularly webinars and the training sessions and the product demos to the customers, so that they should have the idea of the upcoming technology and the changes which are basically going on with the time. That's amazing guys, you guys are amazing. मुझे बहुत अच्छा लग रहा है देख के, मेरा एकदम अंदर से मन हो गया है फोटोग्राफी सीखने का, समझने का। थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट फॉर द कमिंग इवेंट्स। आप लोग ऐसे ही कुछ कमाल के इवेंट्स करते रहें जो शहर में तो नाम जिनका हो ही, साथ में फोटोग्राफर्स को भी बहुत मदद मिले उससे, जो बेसिक एमेच्योर्स फोटोग्राफर्स हैं अभी उनको एक अच्छा खासा प्लेटफॉर्म मिले। थैंक यू सो मच। वेल दिस इज नॉट जस्ट अबाउट फ्यू फोटोग्राफर्स, देयर आर फ्यू जो कह रहे हैं मुझे कि हम नहीं बोलेंगे, पर मेरे साथ तो सबको बोलना पड़ता है, तो लेट्स चेक आउट दैट। सो आई हैव फ्यू फोटोग्राफर्स विथ मी जिन्होंने वर्ल्ड फोटोग्राफी डे के इस इवेंट में बहुत मेहनत की एंड इनफैक्ट ये इवेंट कोलैबोरेटली सभी का एफर्ट का एक नतीजा है कि ये इतना इस शहर में एकदम टॉप ऑफ दी टाउन हो गया कि अरे यू नो इतना बढ़िया इवेंट हुआ एंड हियर आई एम। मुझे बड़ा मज़ा आ रहा है ये सब सुनने में कि क्या क्या हुआ वहाँ पे। सर व्हाट्स योर गुड नेम? शिव जायसवाल। नितिन कुशवाहा। सोनल गुप्ता। सो ये जो इवेंट हुआ वर्ल्ड फोटोग्राफी डे पे, पहले तो इसके पहले का मजमा बहुत बड़ा होगा। किसी भी इवेंट को करने के पहले सोचना, उसका पूरा मजमा बैठाना, उसके लिए बहुत सारी मेहनत करना, ये कितना इसमें कितने समय से इन्वॉल्व हैं आप सब? कम से कम 15 से 20 दिन से हम लोग मेहनत कर रहे हैं और सबसे ज़्यादा मेहनत हमारे नितिन भैया, सोनल भैया और हम टीम के सभी सदस्यों ने बहुत मेहनत की है और इस इवेंट को बहुत अच्छा करने के लिए हम लोगों ने दिन रात मेहनत की है मैडम। और ये जो आप लोगों ने सोचा था कि चलो 100, 150, 200, 250 तक भी जो लोग 500 के ऊपर जो आए हैं, ये इमेजिन किया था कि ये एकदम आश्चर्यचकित वाला एकदम रहा है आपके लिए? नहीं मैडम, ऐसा तो हमने सोचा ही नहीं था। ये प्रोग्राम एक्चुअल हमारे संस्था के हमारे जो संस्था को हमने 12-13 लोग हैं, इन लोगों में था, लेकिन हमने सोशल मीडिया के माध्यम से इसे जितना फैलाया और काफ़ी लोग इसमें इन्वॉल्व हुए। हमें तो इतने लोगों की उम्मीद ही नहीं थी। 50 लोगों का कार्यक्रम था। जो अब जब अगली बार करेंगे तो ये 500 की संख्या 1000 के ऊपर जाने वाली है और जो नए नए फोटोग्राफर्स हैं वो भी सब शरीक होंगे आपके साथ में। सोनल भैया बोल रहे थे कि मैं बोलूँगा नहीं, पर सोनल भैया कैसा लगा ये इवेंट? कितना एक कहते हैं ना आत्मसंतुष्टि होने के बाद कि चलो यार बहुत बढ़िया इवेंट हो गया अपना, वो कैसा रहा? ये इवेंट तो हमारा बिल्कुल अच्छा था प्रोग्राम। हमने इसलिए रखा था कि कोविड को देखते हुए जो भी हमारे लोग जिनकी डेथ हुई है, उन लोगों को देखते हुए हमने इस प्रोग्राम को थोड़ा सा और
उनकी श्रद्धांजलि के हाँ श्रद्धांजलि के हिसाब से इस इवेंट को हमने और करना था। सही कहा आपने। ऐसे कई आर्टिस्ट, ऐसे कई कमाल के लोग हैं जिन्होंने हमारा साथ छोड़ा है विगत 2 वर्षों में। और एक बात होती है ना कि आर्टिस्ट चला जाता है पर उसका आर्ट कभी कोई भूल नहीं सकता। तो ऐसे कई फोटोग्राफर्स हैं जो आज हमारे बीच ना भी हैं पर उनके लिए हुए फोटोग्राफ्स, उनके आर्ट से हम वाकिफ़ हैं और आने वाले सालों साल तक हमारी जनरेशन्स भी उनके इस आर्ट को देखेगी। सो मुझे लगता है कि आर्टिस्ट कभी मरता नहीं है, आर्टिस्ट हमेशा जिंदा रहता है क्योंकि उसकी कला, उसका आर्ट हमेशा जिंदा रहता है। अच्छा, जो मैंने दिनेश सर से भी एक सवाल पूछा था, आप लोग फोटोग्राफी करते हैं तो कुछ ऐसा एक आध कोई पल याद आ रहा होगा, मजाकिया भी, थोड़ा टेंशन वाला भी, थोड़ा टफ वाला भी, के बारिश भी हो रही है, ऐसा कुछ याद आ रहा है आपको? वैसे तो ये वर्ल्ड फोटोग्राफी डे वाला भी इवेंट पिछले बार हमने जब हमारी संस्था का मतलब शुरुआत की थी उस टाइम पे भी बारिश में, और 19 अगस्त को वर्ल्ड फोटोग्राफी डे के दिन ही हम लोगों ने स्टार्ट किया था। तो वो गुलावट पे हम लोगों ने स्टार्ट किया था। तो वहाँ पे भी हम लोगों को मतलब बहुत ज़्यादा बारिश के दिन परेशानी वगैरह आई है, और फिर भी हम लोगों ने बहुत अच्छा वहाँ पे भी पौधारोपण का स्टार्ट किया था प्रोग्राम। पर हम लोग वहाँ पे कम संख्या में थे, करीबन 30 से कोविड का चल रहा था उस टाइम पे भी, कम संख्या में लोग थे, पर बहुत अच्छा प्रोग्राम किया था वहाँ पे भी। क्या बता, आपके फोटोग्राफी के करियर का सबसे टफ फोटो कौन सा रहा है? अब ऐसा तो कुछ याद नहीं है। नहीं, टफ वन नहीं याद है, सब इजी रहा है भैया के लिए बोला। क्या बात कर रहे हो यार। क्या है मैडम, कुछ सभी फोटोग्राफर नहीं है, फोटोग्राफी फील्ड से अलग अलग हैं। कोई वीडियो एडिटर है, कोई वीडियो फोटोग्राफर है, कोई वीडियोग्राफर है, कोई लाइव टेलीकास्ट है, सब अलग अलग है। तो यहाँ अनुभव तो सभी के पास सभी तरह का है, सालों का अनुभव है। सालों का अनुभव है जी मैम। और आप, मुझे लगता है ये जो सालों का अनुभव है अभी अब नई जनरेशन जो आ रही हैं, जो अमेच्योर जनरेशन है, उन्हें देने वाले हैं। और ये सिर्फ महज फिर आने वाले समय में सिर्फ इवेंट नहीं होगा, ये अवेयरनेस प्रोग्राम्स हो जाएंगे और इसके जरिए कई इवेंट्स होंगे जो स्पेशली अवेयरनेस फैलाने के लिए होंगे। और थैंक यू सो मच, आप लोगों का चेहरा ऐसे ही चमकता रहे, दमकता रहे, इंदौर का नाम ऐसे ही रोशन होता रहे। और सभी इंदौर के सभी फोटोग्राफरों को आगे बढ़ाना है, और सभी लोगों को इस हम लोग चाहते हैं हमसे जुड़े, हर व्यक्ति जुड़े और अपनी फोटोग्राफी को बहुत आगे तक ले जाएं। कैसे जुड़ा जा सकता है आपसे? प्रोफेशनल फोटोग्राफी वेलफेयर एसोसिएशन से अगर आज मैं एक फोटोग्राफर हूँ तो मैं कैसे जुड़ सकती हूँ? जी, हम लोगों ने एक सदस्यता अभियान है, इसमें 500 रुपये चार्ज ले रहे हैं, उसमें 2 लाख का एक्सीडेंटल बीमा दे रहे हैं, हम हमारा एग्रीमेंट फॉर्म दे रहे हैं कि अपने बिजनेस में अगर उन्नति करनी है तो एग्रीमेंट फॉर्म से पार्टी से कैसे डीलिंग करे, कैसे उसको करे, इसलिए ये सुविधाएं हम लोग दे रहे हैं। आईडी कार्ड भी हम लोग दे रहे हैं इस तरीके का जी। अच्छा, ओके। इस तरह प्रोफेशनल फोटोग्राफर्स वेलफेयर एसोसिएशन इंदौर एंड सेक्रेटरी साहब से बात कर रही हूँ मैं, सर याद रखिएगा सर। थैंक यू सो मच, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और इस तरह का कमाल का ये जो आपने इनिशिएटिव लिया है, ये आगे भी आप लेते रहें, इसके लिए आपको बहुत बहुत बधाइयाँ और बहुत सारा प्रोत्साहन। थैंक यू सो मच। वेल, दिस इज ऑल अबाउट अ इनिशिएटिव। हम लोग कहते हैं ना कि इस समय में कुछ भी, एक भी चीज़ करने में ना इंसान थोड़ा सा हिचकता है कि करें नहीं करें, कोरोना है ये। तो मुझे एक बात बताइए, जीवन तो चल ही रहा है ना, तो इस तरीके से अगर हम प्रोत्साहन देते रहे हमारे आर्टिस्ट को, जो कि अभी कई होंगे जो कोरोना काल में कई विपदाएं देख चुके होंगे या जिनके जीवन में कई परेशानियां आई होंगी, तो हम क्यों ना उनको हाईलाइट करें, उनका पेस वापस ऑन करें, उनके जीवन के वो जो उन्होंने अच्छे समय देखे वो वापस लाने की कोशिश करें। और ये सारे तरीकों से आई थिंक सब कुछ पॉसिबल हो पाता है। एंड आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड कि आने वाले इवेंट्स में भी मैं कुछ और देख पाऊँ। एंड ऑन दिस नोट, कैसा लगा आपको हमारा शो? हमें फीडबैक जरूर दें, feedback@gmail.com। Till then, this is your chat was Julie signing off with the camera person Manish Rao Jaga ji. You guys keep watching Hathway BTV हुआ, क्योंकि ज़माना है we the youngsters का।